बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सैयद जाहिद हुसैन है। मेरा ताल्लुक़ कोयटे से है। मैं कोयटे में पुलिस ऑफिसर हूँ। मुझे शाटीके का मरज़ लाक था। मैंने पाकिस्तान के तकरीबन तमाम अस्पताल, बड़े बड़े अस्पतालों से मैंने इलाज कराया, मैं ठीक नहीं हुआ। मेरे किसी अजीज़ ने मुझे डॉक्टर साहब का एड्रेस दिया। मैं डॉक्टर साहब के पास आ गया तो यहाँ पे इन्होंने मुझे CPT कराया। तो मैं बिल्कुल अल्लाह के फजल करम से अभी बिल्कुल 90% बिल्कुल ठीक हूँ। तो मुझे लोगों, मेरे अजीज़ों और रिश्तेदारों और दोस्तों को मेरा मशवरा है, अगर उनको मोहरों का कोई मसला हो, शाटीका का कोई मसला हो, तो वो डॉक्टर साहब के पास आ जाए और अपना इलाज कराए। इंशाल्लाह ठीक होगा। वस्सलाम। थैंक यू।